السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو جو ہے وہ سولر سسٹم کے متعلق بتائیں گے. اور سولر سسٹم جو ہے یہ سورج کے جو دوسرے ساتھی ہیں, جو کہ آٹھ پلینٹس ہیں جن کو ہم جو ہے وہ سورج کے ساتھی کہہ رہے ہیں اور سورج کی فیملی کہہ رہے ہیں, یہ جو ہے وہ سولر سسٹم کو بناتے ہیں. سورج جو ہے یہ ایک جگہ پر ساتھی ہے, سورج اسٹیشنری, سورج ایک جگہ موجود ہے. اور سورج جس جگہ موجود ہے وہ آسمان نمبر چار ہے, سات آسمان ہیں اور سورج چوتھے آسمان پر موجود ہے. اور سورج کا چہرہ اس وقت اوپر کی طرف ہے اور سورج کی پیٹ اس وقت بیک جو ہے سورج کی ہماری طرف ہے. اس طرح سے یہ سورج جو ہے وہ چونکہ سات آسمان ہیں, یہاں پہ وجہ کیجیے گا کہ ہمارے پاس جو ہے یعنی سورج کے اوپر یعنی دیکھنا یہ فورتھ اسکائی, فورتھ اسکائی, تو اس لیے جو ہے نا ایک جو ہے تین آسمان اس کے نیچے ہیں اور تین آسمان اس کے اوپر, ٹھیک, یعنی سات آسمان ہیں جس میں سے جو چار نمبر آسمان ہے اس پر سورج موجود ہے اور سورج ساکن ہے, اسٹیشنری. اور سورج کے اوپر تین آسمان ہیں جن کو وہ روشن کرتا ہے اور سورج کے نیچے تین آسمان ہیں جن کو وہ روشن کرتا ہے. سورج کی اس وقت ہماری طرف بیک ہے اور جب قیامت کا دن ہوگا تو اس کا رخ چینج ہو جائے گا. سورج کا چہرہ زمین کی طرف ہوگا اور سورج کی پیٹ اوپر والے آسمان کی طرف ہوگی, تو اس سے کیا ہوگا کہ گرمی بڑھ جائے گی, ٹیمپریچر ہائی ہو جائے گا, جس سے زمین کے اوپر جو پانی ہوگا وہ ابلنے لگ جائے گا اور زمین کے نیچے جو پانی ہے وہ اوپر آ جائے گا, جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا جو ہے وہ تالاب, ایک بہت بڑا سمندر بن جائے گا جس کا نام اس وقت ہوگا اس پانی کا نام حمیم آگ ہوگا. اور اس حمیم آگ کے ایک طرف جنت ہوگی اور ایک طرف دوزخ ہوگا. سورہ الرحمن کے اندر یہ ہے, ہاذہ جہنم التی یکذب بها المجرمون یطوفون بینها وبین حمیم آگ, ایک طرف جہنم اور ایک طرف جنت ہوگی, بیچ میں حمیم آگ ہوگا. تو لوگ جو ہے نا حمیم آگ کے اندر متاثر ہوں گے اپنے گناہوں کے لیول کے مطابق, اور ایک طرف جنت اور ایک طرف دوزخ ہوگی اور بیچ میں, اور یہ یہی بنے گا زمین کے اوپر, کہیں اور نہیں بنے گا, زمین کے اوپر بنے گا. اور زمین کے اوپر جتنی چیزیں ہیں اس سب کے سب جو ہے نا وہ جیسے گھر میں غبار اڑتی ہے نا, ڈسٹ پارٹیکلس اڑتے ہیں, ایسے تمام چیزیں جو ہے لائٹ ہو جائیں گی اور گھر میں غبار بن کر اڑنے لگ جائیں گی. یہ پہاڑ جتنے بھی ہیں ریزا ریزا ہو کر اڑنے لگیں گے, اون کی طرح سے اڑیں گے, کاٹن کی طرح سے, ڈسٹ پارٹیکلس کی طرح سے یہ اڑیں گے. تو یہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن سورج جو ہے یہ اس وقت فورتھ اسکائی پر موجود ہے, اس کے تین اوپر ہے اور تین نیچے ہے, ٹھیک ہے نا. تو اب اگر ہم جو ہے وہ سورج سے جو ہے وہ ہمارا جو پلینٹ ہے ارتھ پلینٹ, یہ سب کے سب اسپیس میں ہے. یہ سارے کے سارے پلینٹس کہاں پر ہیں؟ اسپیس میں ہیں. یہ سب کے سب فولی کنڈیشن ہے اور اس کنڈیشن کو سورہ یاسین میں بیان کیا گیا ہے, کلن فی فلکی یسبحون, یہ تمام کے تمام جو ہے اپنے اپنے دائرے میں تیر رہے ہیں. یہ دائرہ ہے نا پورا, کیا یہ سورج کے چاروں طرف دائرہ بن رہا ہے, اس کو آربٹ کہتے ہیں, آربٹ, آربٹ. اور اردو میں اس کو دائرہ کہہ دیتے ہیں, دائرہ, راستہ بھی کہہ دیتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ سیارے جو ہے نا اس میں سے پانچ کے نام جو ہیں وہ ان میں سے پانچ کے نام جو ہے یہاں تک آپ سمجھتے ہیں, زمین کا نام شامل نہیں کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان پانچ کے نام بتائے, ایک دو تین چار, یہ پانچ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, صحابی رسول ہیں, داماد رسول ہیں, تو انہوں نے یہ انفارمیشن دی اور یہ تفسیر قرآن کے اندر موجود ہے نا. تفسیر قرآن جو میں نے پڑھی ہے, میں نے تقریباً دس رائٹرس کی تفسیر پڑھ رہا ہوں, دس رائٹرس کی جو ہے وہ ایک اور
हुआ, इसमें से जुजा किसको कह रहे हैं दोबारा से, तो ये जो नाम ये ना इनमें से किसी का नाम जुजा भी है और एक शेरा भी, तो इस एतबार से ये जो ना अब शेरा और जुजा ले लें दो नाम हो गए और पांच नाम ये हो गए, एक दो तीन चार पाँच ये हो गए और एक शेरा और एक जुजा ले लें तो ये सात नाम होते हैं। और ये जो अर्थ है ये जमीन है ये सबको पता है, इसलिए अल्लाह ताला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जमीन का नाम नहीं लिया क्योंकि ये तो सब देख रहे हैं नजर आ रहे हैं, इसके अलावा जो प्लैनेट्स हैं उनके नाम अल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बताए हैं। और मेरे पास जो मैंने उसमें से तफसील में से नोट किया है उसमें जो है ना ये नाम बताए हैं ज़ोहल मुश्तरी मुरीद ज़ोहरा और जो है वो अता। तो आप देखिए कौन से नाम हो गए, यहाँ से हम पढ़ते हैं ज़ोहर का नाम बताया है और ज़ोहर के अलावा मुश्तरी का नाम बताया है, मरीद का नाम बताया है और जनाब ज़ोहरा का नाम बताया है और जनाब अता का नाम बताया है, क्योंकि क्या हो गया ये पाँच जमीन का नाम नहीं दिया क्योंकि ये सबको नजर आ रही है, ठीक है ना। अच्छा उसके अलावा जो है ना इसमें से एक जो है ना जोजा और एक जोजा ऐसा है जोजा और एक जो है ना शिरा शिरा, तो ये नाम जो है ना ये नाम जो है ना दूसरी आयत से पता चलते हैं ये दो नाम ये अलग आयत में ना सूरह नजम के अंदर है और ना सूरह तकलीम के अंदर, क्लियर होगी बात। तो अब आप ये देखें और करने की बात यह है कि हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो दौर है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये प्लैनेट्स के नाम मौजूद थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम ने ये नाम बताए और फिर इनके जो शागिर्द हैं वो जो बाद के शागिर्द हैं हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो शागिर्द हुए से हैं और दूसरे सहाबा किराम हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के शागिर्द हुए से हैं, हजरत उमर बिन कआब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के शागिर्द हुए से हैं, तो ये जो लोग हैं सहाबा किराम हैं इनके जो शागिर्द हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो शागिर्द हैं, आपको पता है हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद से हैं, ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की औलाद से, ठीक है ना। और ये जो है ये वो यानी ताबई है कि जिनके तीन शागिर्द बहुत मशहूर हुए दुनिया के अंदर, आप लोगों को उनके नाम मालूम, मैं आपको नाम बता देता हूँ, एक है हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह, तो इनके साथ शागिर्द है हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु, और दूसरे शागिर्द हैं इनके हजरत इमाम मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो इनके साथ शागिर्द, इसी तरह से जो तीसरे शागिर्द है वो जाबिर बिन हय्यान है। अब मुझे ये बताएं जाबिर बिन हय्यान जो है वो साइंस का पहला शख्स है जिसने पूरी दुनिया के अंदर जो है ना केमिस्ट्री को इजाद किया, जो जिसको जो है ना आज की दुनिया में भी जो है ना वो लोग जो है फादर ऑफ केमिस्ट्री कहते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से हजरत इमाम अबू हनीफा पूरी वर्ल्ड के अंदर मशहूर, हजरत इमाम मालिक पूरी वर्ल्ड के अंदर, ये दो दीन के अंदर इमाम बने हैं और जो हजरत जाबिर है वो साइंस के अंदर इमाम बने, फिर इनके जो शागिर्द हैं मसीह, तो ये जो इनके फिर बाकी जो शागिर्द हैं इन लोगों के वो शागिर्दों में से हजरत यूं कह लेंगे आप अलराजी का नाम सुना आपने मैथमेटिक्स के फादर, फादर ऑफ मैथमेटिक्स, इब्न हैशम फादर ऑफ फिजिक्स है ना, इब्न सीना फादर ऑफ मेडिसिन, इसी तरह से जो है ना अपने हाल अलबैरूनी, ये जो आपके पास इस वक्त एटीट्यूड और एटीट्यूड लॉन्गिट्यूड मौजूद है ना इस वक्त पूरी वर्ल्ड के अंदर इस वक्त जो यूज होते हैं वो अबू रेहान अलबैरूनी ने बताए हैं और वही यूज होते हैं। अब आप मुझे ये बताएं जो पूरी साइंस की दुनिया जो है उसमें जो फादर है वो तो ये नाम है जो मैंने आपको बताया है, फिर हम लोग साइंस के गुलाम कैसे बन गए, हम लोग के गुलाम कैसे बन गए, तो ये एक अलग स्ट्रेटजी है और अलग एक हिस्ट्री है। और ये आपको पता है हलाकू खान जब इस्लाम का नाम आपके सामने हो चुका है ना, इन्होंने जो है वो मुसलमानों का कत्ल किया क्योंकि उसको ईमान नहीं मिला और इन्होंने मुसलमान साइंसदानों का मुसलमान उलमा का जो है ना इन्होंने कत्ले आग किया और लेबोरेटरीज को आग लगाई, इन्होंने जो है ना लाइब्रेरीज को आग लगाई जिसकी वजह से जो है ना अब आग जो लगाई थी लाइब्रेरीज के अंदर, यहाँ तो जो मेरे बेटा लाइब्रेरीज के अंदर जो आग लगाई थी ना वो मैं आपको पहले बयान कर चुका हूँ, तो वो क्या किया था किताबें लाइब्रेरीज में से ले ली थी पहले निकाल ले ली और बाद में उसके अंदर आग लगाई लोगों को दिखाने के लिए और ये मशहूर क्या हमने किताबें चला दी। इसी तरह से लेबोरेटरीज के अंदर से जो ना इक्विपमेंट संभाल लिए सारे और उसके बाद जो है ना वो लेबोरेटरीज के अंदर आग लगा दी कि हमने सारे इक्विपमेंट जला दी, असल में जलाए नहीं वो ले गए और किसी बात को अल्लामा इकबाल ने
जब वो वहाँ मुनिक यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए गए थे तो वहाँ जब लाइब्रेरी में उन्होंने अपनी अबाउ अशार की किताबें देखी जो कि अरबी और फारसी में थी, तो उन्होंने ये अशार यहाँ आकर कहे कि वो किताबें अपनी आबा की जो देखे उनको यूरोप में एक दिन होता है सिफार, तुझे अपनी आबा से नस्बत हो नहीं सकती कि तू साबित हो सैयार, है ना। इसका मतलब ये है कि वो किताबें उन्होंने देखी वो अपनी आबा की किताबें थी, वो अरबी में और फारसी में लिखी हुई थी और उन किताबों को पढ़कर इन्होंने आगे बढ़ाया और अपने नाम से उन्हीं किताबों को रीपब्लिश किया। तो उससे क्या हुआ कि वो इल्म जो था एक तरफ इन्होंने इल्म ले लिया, इक्विपमेंट्स ले लिए और किताबों को रिपब्लिश किया अपने तौर पर, और उसके बाद जो है ना मुसलमानों का कत्लेआम किया, जो साइंटिस्ट थे जो उलमा थे उनका क्या किया उन्होंने कत्लेआम किया। तो इस तरह से जो है ना ये मामला गड़बड़ हो गया। ये छठी सातवीं सदी की बात है। फिर ये हलाकत जगह स्थान जो थे ये भाई थे गलिबन या उसमें करीबी रिश्तेदार थे और ये हुक्मरान करता था, तो इनमें से फिर नसीरुद्दीन तूसी जो इनका पोता था, इनमें किसी एक का पोता था नसीरुद्दीन तूसी, ये जो है ना मुसलमान हुआ। और जब ये मुसलमान हुआ तो फिर इसको जो है वो ये एहसास हुआ कि हमारे अबाउजदाद ने जो काम किए वो गलत किए, लिहाजा इन्होंने री इस्टेब्लिशमेंट की और दोबारा से लाइब्रेरीज को और साइंटिफिक लैब्स को दोबारा इस्टेब्लिश किया और साइंटिस्ट को दोबारा से इन्होंने ग्रो किया, और वहाँ से लेके अब तक जो है ना हम अभी तक जो है ना उनको जो हमारा असल इल्म था वो तो उनके पास ही लगे, अब हमें तरक्की करने का उस तरह से मौका नहीं मिला जिस तरह से शुरू में हमारे पास मौका था। तो इस एतबार से ये हिस्ट्री है हमारी, ठीक है ना। तो इस वक्त जो है ना जो जो इब्तिदा में जो इल्म हासिल किया गया था वो इल्म तो सहाबाए किराम से और ताबईन से और तबे ताबईन से हम तक पहुंचा था, सालेहीन तक हम तक पहुंचा था, लेकिन अब वो इल्म बीच में स्टॉप हो गया, लिहाजा उस इल्म को इन्होंने आगे बढ़ाया अपनी किताबों से। और मैं अपने जो है अपने पीएचडी के दौरान जो है ना मैं कई साइंटिस्ट की बात को जो कि बाहर के कुछ मालूम की गलत साबित कर चुका हूँ, कई लोगों की बातों को गलत साबित कर चुका हूँ एविडेंसेस के साथ, तो वो गलत कह रहे हैं, गलत बोलते हैं, झूठ बोल देते हैं, लिहाजा हमें जो है ना इस तरफ तवज्जो करनी चाहिए। बहरहाल ये सारी हिस्ट्री बताने के बाद जो है ना आपको अब ये बता रहे हैं कि देखिए ये जो नॉलेज है ये पहले से मौजूद है, कुरान में बयान की गई है, अहदीस में बयान की गई है। ये जो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बताया है कि कहाँ से बताया होगा, उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना होगा और वहाँ से सुनने के बाद उन्होंने उसको बयान किया, तो अहदीस के जरिए से और कुरान के जरिए से ये नॉलेज आगे बढ़ी है। क्लियर होगी बात। यहाँ देखिए कि यहाँ पे ये एक ऑर्बिट्स है और ये जमीन तीसरे नंबर पर है और ये सारी की सारी चीज़ें स्पेस के अंदर है, और क़यामत जब बरपा होनी होगी तो अल्लाह तबारक व तआला इनको आप उसमें टकरा देंगे, टकराने से एक्सीडेंट होगा उससे जो है क्या होगा, ये निज़ाम सोलर सिस्टम सारा तहस नहस हो जाएगा और जो आसमान के ऊपर सितारे मौजूद हैं वो सारे के सारे टूट कर जमीन पर गिर जाएंगे। ये भी सूर्य कयामा और सूर्य जलजला के अंदर ये बात बयान की गई है। तो इस एतबार से जो है वो लास्ट डे ऑफ जजमेंट है जिसको कयामत का दिन माशर का दिन कहा गया है, वो 50,000 साल के बराबर होगा। और ये जो चीज़ें हैं इलामत पर टकरा जब जाएंगी तो जाहिर सी बात है निज़ाम सारा गर्म गर्म हो जाएगा। आसमान के बारे में भी अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं इसको लपेट दूंगा,